हेलो फ्रंट एबीसी टेक इंस्टीट्यूट में जैसा कि हमारे पास में है फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन, जो कि स्टूडेंट असेंबलिंग एंड डिसअसेंबलिंग करते हुए, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं, सारे पार्ट्स स्टूडेंट ने खुद से निकाले हैं। अगर आप भी मैकेनिकल कोर्स सीखना चाहते हैं, विजिट कीजिए एबीसी टेक इंस्टीट्यूट। यहाँ पे सारा कुछ आपको मैकेनिकल सिखाया जाएगा। 100% मैकेनिकल क्लास है, जैसा कि विंडो एसी हो गया, स्प्लिट एसी हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया, वॉशिंग मशीन हो गए, सारे मैकेनिकल सिखाया जाएगा।